ਕਰ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਹਿਸਾਬ ਦੇਣਾ ਹੈ ਤੇ ਹਿਸਾਬ ਮੈਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਹੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਪਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੋਟ ਕਰ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਹੈ ਨਾ ਤੂੰ ਤੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਹੋਏਗਾ ਮੈਂ ਵੀ ਮੰਨਦਾ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਆ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਆਪਣੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਆ ਕੋਈ ਵੀ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਕੌਮ ਆ ਸਾਰੇ ਮੰਨਦੇ ਆ ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਸਮਝ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇਖਦਾ ਉਹਦਾ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਪਰ ਇਹ ਹਿਸਾਬ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਵੀਰੇ ਇਹ ਹਿਸਾਬ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਹਿਸਾਬ ਤੈਨੂੰ ਜਨਤਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣਾ ਪੈਣਾ ਜਿੱਥੋਂ ਤੇਰੇ ਤੇ ਉਂਗਲਾਂ ਉੱਠੀਆਂ ਜਿੱਥੋਂ ਤੈਨੂੰ ਉਂਗਲਾਂ ਉੱਠੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਜਨਤਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੇਰਾ ਹਿਸਾਬ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀਰਾਂ ਤੱਕ ਕਿਵੇਂ ਹਿਸਾਬ ਪਹੁੰਚੂਗਾ ਤੇਰਾ ਉਹ ਹੁਣ ਤੂੰ ਦੱਸਣਾ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਚੌਧਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਲਾਲ ਜੀ ਵੱਧ ਕੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਜੀ ਦੱਬ ਕੇ ਨੂੰ ਰਾਤ ਮੈਂ ਗੋਲਡੀ ਦਾ ਇੱਕ ਲਾਈਵ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਤੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਨਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਗੋਲਡੀ ਤੇ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲ ਕਰੂੰਗਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਐਸ ਐਚ ਓ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਬਾਰੇ ਬੋਲਿਆ ਐਂ ਬੋਲਿਆ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਗੱਲਾਂ ਕਰੂੰਗਾ ਹਰੇਕ ਪੁਆਇੰਟ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰੂੰਗਾ ਅੱਜ ਮੈਂ ਭਲਾ ਲਾਈਵ ਛੋਟਾ ਵੱਡਾ ਹੀ ਹੋ ਜੇ ਹਰੇਕ ਪੁਆਇੰਟ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਗੋਲਡੀ ਵੀਰੇ ਅੱਜ ਤੈਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਛੁੱਟੀ ਹੈ ਪਲੀਜ਼ ਮੈਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਪੀ ਲੈ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਹੋਰ ਕਾਲ ਨਾ ਕਰਿਓ ਤੈਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਛੁੱਟੀ ਹੈ ਵੀਰੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੇਰੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਜੇ ਕਾਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਾਲ 'ਤੇ ਆ ਜੀ ਕਰ ਲਈ ਗੱਲ ਤੈਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਛੁੱਟੀ ਹੈ ਬਾਕੀ ਪਲੀਜ਼ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਪੀ ਲੈ ਮੇਰੀ ਕਾਲ ਨਾ ਕਰਿਓ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਡਿਸਟਰਬ ਹੋਊਂਗਾ ਮੈਂ ਗੋਲਡੀ ਵੀਰ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਈ ਹੈ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਹੀ ਹੈ ਇੱਕ ਕੌਂਸਟੇਬਲ ਹੈ ਛੋਟਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਰੈਂਕ ਤੋਂ ਤੂੰ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝਾ ਸਕਦਾ ਬੱਚਿਆ ਸਮਝਾਉਣਾ ਤੈਨੂੰ ਸੁਣ ਲਾ ਹੁਣ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਗਲਤ ਕਰੀਏ ਸਹੀ ਕਰੀਏ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੀ ਆਹ ਮੈਂ ਕਰ ਲਾਂ ਯਾਰ ਬਾਹਰੋਂ ਇੱਕ ਵੇਵ ਆਉਂਦੀ ਆ ਵੇਵ ਦਾ ਮਤਲਬ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਕਿ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆਉਂਦਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆ ਗਿਆ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸੋਚਣਾ ਵੀ ਮੈਂ ਕਰ ਲਾਂ ਕਿ ਨਾ ਕਰਾਂ ਪੰਜ ਦਸ ਮਿੰਟ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸੋਚਣ 'ਤੇ ਲੱਗਦੇ ਆ ਕਰਾਂ ਕਿ ਨਾ ਕਰਾਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਤੂੰ ਸੋਚ ਲਏਗਾ ਮੈਂ ਸੋਚ ਲਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸੋਚ ਲਏ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਮੈਂ ਆਪ ਸੋਚ ਲਿਆ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਕੰਮ ਕਰੇਗਾ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇਰਾ ਇੱਕ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤੇਰਾ ਉੱਪਰ ਜਾਣਾ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਉਹ ਵੇਵ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਚਾਨਣਾ ਪਾ ਦਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਗਲਤ ਜਾਂ ਚੰਗਾ ਵੀ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰੀਏ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਉੱਤੇ ਨਵੇੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਉਮਰਾਂ ਦੇ ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਅਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਜਾਂ ਚੰਗਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਚੀਜ਼ ਘੁੰਮ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਵੀ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਜਾਂ ਨਾ ਕਰਾਂ ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਜੜਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਵੇਵ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਵੀ ਤੂੰ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਤਾ ਜੇ ਤੂੰ ਗਲਤ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਜੇ ਤੂੰ ਟੋਆ ਪੱਟਿਆ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅਗਲੇ ਪਾਸੇ ਤੇਰਾ ਟੋਆ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੈ ਜੇ ਤੂੰ ਚੰਗਾ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਉੱਥੇ ਨਿਬੇੜੇ ਹੋਣੇ ਹੈ ਇਹ ਗੱਲ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲੋ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਗਲਤ ਜਾਂ ਸਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆਉਂਦਾ ਬਾਹਰੋਂ ਸੋਚਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ ਵੜਦਾ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਫਿਰ ਘੁੰਮਦਾ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਇੱਕ ਉੱਤੇ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਵੀ ਉੱਤੇ ਵਹੀਆਂ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਉਹ ਜਾਂਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਬਣੀ ਹੈ ਨਾ ਉੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਤੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਇਹ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਹੁਣ ਸਮਝਣ ਲੱਗ ਗਈ ਹੋਣੀ ਵੀ ਤੂੰ ਸਹੀ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਚੰਗਾ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਮਾੜਾ ਕੀਤਾ ਬਾਕੀ ਨਿਬੇੜੇ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸਾਰੇ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਇੰਡੀਕੇਸ਼ਨ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੀ ਵੇਵ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਵੀ ਇਹਦੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਕਾਪੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਹਾਰਡ ਕਾਪੀ ਉੱਤੇ ਜਾਵੜਦੀ ਉਹ ਗੁਆਚਦੀ ਨਹੀਂ ਇੱਥੋਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਗੁਆ ਦਾਂਗੇ ਪਾੜ ਦਾਂਗੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿਤੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹਾਰਡ ਕਾਪੀ ਉੱਤੇ ਜਾਂਦੀ ਰਹੀ ਨਾ ਉਹ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ 'ਚ ਲੱਗ ਜਾਣੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਾ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਉੱਤੇ ਦੇਖਦਾ ਹੈ ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਸਾਰੀ ਸਟੋਰੀ ਸਮਝਾਤੀ ਹੈ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਵੇਵ ਆਉਂਦੀ ਅਤੇ ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ
ये हुण तू समझ ला भी चंगा किया जां माड़ा किया है, वह उपर जा चुके है सारा कुछ, ये हुण परमात्मा ने देखना है। जेकर तू कहना भी मैं हिसाब देना है तो हिसाब मैं दे रहा दरबार साहब ही जा रहा है, पर एक चीज़ नोट कर ली, जेड़े परमात्मा नूं मंदा है ना तू, तू शायद गुरु ग्रंथ साहब नूं मंदा होएगा, मैं भी मंदा, सारे सिख कौम है जिनी भी अपनी गुरु ग्रंथ साहब नूं मंदे है, कोई भी है, कोई भी कौम है सारे मंदे है, पर उहनूं हाजर नाजर समझ के उहनूं वेख के भी मैनूं परमात्मा देखदा उहदा हिसाब देणी, पर इह हिसाब इस तरह नहीं होना वीरे, एक हिसाब है ना जेड़ा हिसाब तेन जनता के सामने रखना पैना, जिथों तेरे ते उंगलां उठी है, जिथों तेन उंगलां उठी है ना वो जनता के सामने तेरा हिसाब तो होना है, तो इन्ना भी वीर तक किवें हिसाब पहुंचूगा तेरा, वो हुण तू दसना भी सोशल मीडिया से वीडियो पा के तुसी जिहड़ी समाज सेवा कीती है वो तो फिर हिसाब तो सोशल मीडिया से देना पैना ना। तू लाइव दे विच रात कह रहा सी भी एस एच ओ साहब तुहानू आउणा पैना है, मैं बंद कमरे च बह के हिसाब किताब वेखण वाला है नहीं बंदा, ते ना ही मैं लैणा, ना ही मैं तैनूं कहा सी भी तेरे तों हिसाब लऊंगा, कचहरी च देना पैना तैनूं, दुनिया की कचहरी च हिसाब दे, जे तू कह देगा ना भी कृष्ण लाल आजूगा हिसाब लैण, मैं नहीं आऊंगा, मैं नहीं आना हिसाब लैन, परमात्मा की कचहरी है उत्ते वेखते हैं, तो तू दुनिया के सामने रख सारा, जो तू रात लिस्टा दिखाई है वो आपकी फेसबुक पर पा दे, जिन्हों जिन्हों लगा भी इतों साड़ी आ फिक्र नहीं मिलती वो चक लू अगला, फिर आ जा हुण तू एक गल होर कही थी तू भी कि मैनू मेरे परिवार को टारगेट किया है, 24 तरीक तो अपनी वीडियो चलिया, पहली वीडियो मेरी 24 तरीक को पाई सी मैं, उहदे विच मैं तेरा नाम ही नहीं लिया, किसी कर्मचारी का नाम नहीं लिया, कल्ला पुलिस से गया सी भी समाज सेवी, हुण पुलिस के साथ समाज सेवी दसा कितने हैं, पुलिस के समाज सेवी है 12, सुखविंदर बीबी, सतनाम सिंह औजला गुरदासपुर तो, सतेंद्र गिल बटाले तो, ते एक तेरे नाल जिहड़ा वो कोदर जिहा तुरिया फिरदा हुंदा जिहनूं उहनूं इह नहीं पता भी मैं पग बन्ननी है कि नहीं बन्ननी, ते वाल वो कर लैंदा खड़े, किहड़ा भला अरोड़ा हितेश अरोड़ा, उदों बाद थे नहीं, वह हितेश अरोड़ा दो कुड़ियां, वो भी कुड़ियां का भी नहीं पता लगा, एक जिहड़ा कोई मुंडा जिहड़ा अपना सीगे नानकी शक भरिया सी, एक भाई वह भी हैगा, एक जिहड़ा पिछे जे वीडियो करके गया भी गोल्डी तैनूं हिसाब देना पैना फेसबुक ते आके, 12-13 समाज सेवी है, मैं तो पंजाब पुलिस ने कहा सी भी पुलिस के नाल रिलेटड कहा सी मैं, तो वीरे दूजे समाज सेवी क्यों नहीं बोले यार, तू क्यों बोलिया, तू क्यों धमकियां दवाइया मैनू, तुसी पहली वीडियो दे विच मैं तेरा कितने टारगेट नहीं किया, ना मैं तेरा नाँ लिया, ना मैं किसी पनीत का नाँ लिया, ना मैं किसी समाज सेवी का नाँ, किसी का नाँ नहीं ना लिया, वेख लो वीडियो चला के देख लो, उस तो बाद तुसी आ जाओ जिवें वीडियो चलदियां गईयां चलदियां रहियां, भला हुण मैं अज तैनूं सच दसण लगा, तेरी मामी का फोन मेरे मुंडे नूं आया सी, मैं मुंडे नूं आया फोन, वो कहिंदी मेरी चौधरी नाल गल कराओ, तो मैं तेनों गोल्डी एक चीज़ होर भी दस दिना कि चौधरी लेडीज ना कहीं घट ही गल करता है, मेरे लड़के ने यही पूछ लिया आपकी मामी पूछ ली, आपकी मामी पूछी भी की जवाब आया उतों, मेरे लड़के ने यही जवाब दिता भी आंटी मेरे डैडी ना लेडीज ना घट गल करते हैं, तो मैं की भी नहीं, ठीक है, बाकी इन्ना क्या साडा फर्ज है असी लेडीज की इज्जत करते हैं, जे उन्होंने किसी का साडा मोबाइल नंबर मंगया तो असीं देता, कोई शक नहीं बाई बघेले का नंबर असीं दिता, क्योंकि जो कुछ मंगूगा तो दे ही देना सी यार, उहदे च सानू कहड़ा कोई डंड लग जाना भी तुसीं मोबाइल नंबर क्यों दिता,
ਜਦੋਂ ਬਾਈ ਬਘੇਲੇ ਵਰਗੇ ਸੁੱਖੇ ਵਰਗੇ ਆ ਗਏ ਲਾਈਵ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੇਰੀ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚਿੱਕਾਂ ਦਾ ਵੀ ਰੌਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਇਆ ਲਾਈਵ 'ਤੇ ਤੇਰੇ ਐਫੀਡੇਵਿਟ ਸਟਾਮ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿਖਾਏ ਫਿਰ ਤੂੰ ਦੱਸ ਦੇ ਵੀ ਤੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਬੋਲਿਆ ਕਿਤੇ ਦੱਸ ਦਿਓ ਤੂੰ ਰਾਤ ਕਹੀ ਜਾਂਦਾ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲਿਆ ਦੱਸ ਕਿੱਥੇ ਬੋਲਿਆ ਤੇਰੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਪੰਚਾਇਤ ਆਈ ਸੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਕੇ ਗੋਲਡੀ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਕੇ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਅੱਜ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਜਿਹੜੀ ਤੂੰ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਤੂੰ ਕਿਹਾ ਨਾ ਵੀ ਉਹ ਬੰਟੀ ਆੜਤੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰਤੀ ਉਹ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਖੱਜਲ ਹੀ ਬੜਾ ਕੀਤਾ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੂੰ ਨਾ ਬੋਲ ਤੂੰ ਕਿਹਾ ਨਾ ਵੀ ਮੈਂ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਰੱਖਿਆ ਜੀ ਮੈਂ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਕਦੇ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦਾ ਯਾਰ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਕਰਮਚਾਰੀ ਹੈ ਛੋਟਾ ਕਰਮਚਾਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਵੀ ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦਾ ਜਿਸ ਦਿਨ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਵੀਡੀਓ ਪਾਈ ਹੈ ਨਾ ਜੇ ਮੈਂ ਬੋਲਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਮੈਂ 2 ਘੰਟੇ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸਰਚ ਕਰੀ ਬੈਠਾ 2 ਘੰਟਿਆਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਮੇਰੀ ਚੱਲੀ 4 ਮਿੰਟ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਵੀ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਕੀ ਬੋਲਿਆ ਇਹ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੂੰ ਹੁਣ ਪੁੱਛਦਾ ਜੀ ਕੀ ਬੋਲਿਆ ਤੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਚੌਧਰੀ ਨੀਵੇਂ ਥਾਂ ਬਹਿ ਜੂਗਾ ਜੇ ਤੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਕਿਤੇ ਬੋਲਿਆ ਮੈਂ ਲੇਡੀਜ਼ ਦੀ ਬਹੁਤ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦਾ ਗਰਮ ਕਿੱਦੇ ਹੋਇਆ ਮਸਲਾ ਗਰਮ ਹੋਇਆ ਜਿੱਦੇ ਤੂੰ ਜੇ ਬਘੇਲ ਦੀ ਸਿਸਟਰ ਆ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਸਿਸਟਰ ਆਓ ਗਰਮ ਉਦੇ ਹੋਇਆ ਜਿੱਦੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਮਿੱਟੀ ਪੱਟਣ ਲੱਗ ਪਏ ਉਹਦੀ ਤੁਸੀਂ ਤੂੰ ਨਾ ਬੋਲ ਤੇਰੇ ਬੰਦੇ ਬਹੁਤ ਆ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਤੇਰੇ ਫਾਲੋਅਰ ਬਹੁਤ ਹੈ ਧਮਕੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਹੁਣ ਧਮਕੀਆਂ ਦੀ ਸੁਣ ਲਾ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਨਾ ਬੱਚਾ ਛੋਟਾ ਹੈ ਉਹ ਨਾਬਾਲਕ ਹੈ ਅਜੇ ਨਾਬਾਲਕ ਆ ਮੇਰਾ ਛੋਟਾ ਬੇਟਾ ਉਹਨੂੰ 4 ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਲਾਈਨ 'ਤੇ ਲੈ ਲਿਆ ਇਹ ਹੁਣ ਦੱਸ ਵੀ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਕਿਹਨੇ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਨੰਬਰ ਦਾ ਜਨਤਕ ਹੋਏ ਵੇ ਆ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਜਨਤਕ ਕਰਦਾ ਸੀ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਕਿਹਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਨਾਲੇ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦਾ ਬੱਚਾ ਮੇਰਾ ਸਕੂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦਾ ਯਾਰ ਉਹਨੂੰ ਸਾਡੇ ਮਲੋਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹਦੇ ਕਿੰਨੇ ਬੱਚੇ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਹੀ ਬੱਚਾ ਸਮਝਦਾ ਦੂਜੇ ਦਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦਾ ਤੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਸ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਦੋਂ ਕਾਲ ਆਈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਧੀ ਭੈਣ ਇੱਕ ਕਰਤੀ ਸਾਡੀ ਅਤੇ ਬੱਚਾ ਮੇਰਾ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਉਹ 4 ਬਾਂਦਰ ਸੀ ਬਾਂਦਰ ਇੱਕ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਦੂਜਾ ਛੱਡਦੇ ਦੂਜਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਦੂਜਾ ਛੱਡ ਗਿਆ ਤੀਜਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਤੀਜਾ ਛੱਡ ਗਿਆ ਚੌਥਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਤੂੰ ਦੱਸ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਟਾਰਗੇਟ ਤੂੰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਦੂਜੇ ਸਮਾਜ ਸੇਵੀ ਤਾਂ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੂੰ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਗਾਲਾਂ ਧੀ ਭੈਣ ਇੱਕ ਕਰਤੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਬਰਾਬਰ ਦੀਆਂ ਹੈ ਤੇਰੀਆਂ ਵੀ ਧੀ ਭੈਣਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ ਮਾਸੀਆਂ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ ਸਾਰੇ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਵੱਸਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਅਤੇ ਗੋਲਡੀ ਉਹ ਮੈਂ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚਲਾਈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡੀਆਂ ਗੰਦੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਚਲਾਉਣਾ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਆਪ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਹੋ ਜੂਗਾ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਕੋਲ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਕੋਲ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਕੋਲ ਮੈਂ ਆਪ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਹੋ ਜੂਗਾ ਯਾਰ ਵੀ ਚੌਧਰੀ ਚੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਯਾਰ ਆ ਬਾਂਦਰ ਸੀਗੇ ਉਹ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਪਰ ਯਾਰ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀ ਚਲਾਉਣ ਦੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚਲਾਈ ਜੇ ਤੂੰ ਸੁਣਨੀ ਹੈ ਜੇ ਤੂੰ ਸੁਣਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਇਕੱਲੇ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦੂੰਗਾ ਮੈਂ ਮੈਨੂੰ ਨੰਬਰ ਦੇ ਹੀ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਨੰਬਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਤੈਨੂੰ ਭੇਜ ਦੂੰਗਾ ਵੇਖ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਹਾਲ ਕੀ ਤੇਰਾ ਨੇ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਚੌਧਰੀ ਬੋਲਦਾ ਮੈਂ ਚੌਧਰੀ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਵੀਡੀਓ ਪਾ ਕੇ ਪਾਸੇ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਸੰਕੇਤ ਸੀ ਇੱਕ ਵੀ ਭਾਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਨ ਜੀ ਓ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਐਨ ਆਰ ਆਈਆਂ ਵੱਲੋਂ ਜ਼ਰੀਆ ਕੌਣ ਬਣਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ NRI ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੀ ਇੰਨਾ ਕਰਦੇ ਆ ਬਾਹਰਲੇ ਲੋਕ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਹਰੇਕ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਬੋਲਦਾ ਕਿਹੜੇ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ ਉਹ ਯਾਰ ਮੈਂ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਪੰਗਾ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਚੰਗੇ ਚੰਗੇ ਲੀਡਰ ਆ ਨਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੈਂ ਬਹਿਸ ਕਰਦਾ ਨਾ ਡਿਬੇਟ ਕਰਦਾ
तो यार तुम जी रिकॉर्डिंग इन्नी माड़ी रिकॉर्डिंग एड्डी गंदी रिकॉर्डिंग ता बोलिया सी मैं तू मैं हम साबित कर दी भी कि वीडियो के मैं तेरे परिवार का ना लिया कि वीडियो के मैं तेरे कोई मासी का तेरी मामी का कोई साड़ी माता जेडे साड़ी सत्कारयोग माता वह ना लिया मैंने तो तेरे डैडी के ना का नहीं पता तेरे डैडी का ना की है चल मैं जो बोलिया पहले तो मैं किसी का ना लेके टॉरगेट ही नहीं किया मैं टॉरगेट जो कर लगा ना उदो टॉरगेट किया मैं जो मेरे गाला लोग ज्यादा तेरा ना लै लैके चलावे रिकॉर्डिंग सुनाने तेरे ना लैके रिकॉर्डिंग आईया मैं भी साडा गोल्डी वीर है तुम आ करो वो करो तेरे फॉलोअर मेरा ख्याल है ना जेडे अन्ने भगत है तेरे वो अजे थोड़े जे है परमात्मा सुख रखे मेहर पर हाथ रखे चौधरी से वो भी तेरे फॉलोअर थी मैं वो भी तेन पासे कर देने तेतों क्यों कि तू मैं बहुत गंदिया गला कढ़ाई है तो वो दिन मेरा परिवार सुता नहीं चल जे तू सच्चा है ना गोल्डी जे तू सच्चा है ना तू स्पष्टीकरण क्यों नहीं दिता 24 तरीक नूं वीडियो वायरल हुई अपनी 27 नूं ते उस दिन रिकॉर्डिंग आना शुरू हो गई गला कढ़निया शुरू हो गई तो वह एक बंदर मूँह जहाँ जरा तेरा पुर्तगाल वाला उस बाद थे ही नहीं वो जिन्हों मैं कहा अंब चूप के सटिया तेरा मूँह हो खिड़ करगा वे वो थे ही नहीं उन्होंने बंद रिकॉर्डिंग मेरे को मैं ता बोलिया फिर तेरा फर्ज बनता सी कि मैं स्पष्टीकरण देव चैनल पर आके भी कृष्ण लाल जी भी मैं नहीं गाला कढ़ा रहा ये ना ही मेरा फॉलोअर गाला कढ़ रहा तू तो एक बार नहीं बोलिया यार ये तो साबित हो गया कि तू आप नहीं बोल रहा जिमें तू हम लाइव कही जाता सी भी एस एच ओ साहब मैं थोड़े बारे एक शब्द भी नहीं बोलिया तुम मेरे सत्कार तू भी मेरा सत्कार योग है यार तू भी मेरा सत्कार योग है मैं कोई मेरे शब्द नहीं बोलिया तो हूँ तो तू लाइव से कह रहा मेरे शब्द नहीं तू दूजे तो यार मैं गला कढ़ाई जाना तो चौधरी ता गर्म होया इस करके मेरे हिसाब से भी आने हिसाब से दसद तुम पर जे तू कहेगा भी चौधरी कला बह के हिसाब ले लूगा चौधरी ने नहीं आना ना मैं आव ना मैं इन्होंने पंगिया च पिया मेरा तो कम संदेश देना पंजाब के हकों लिए लड़ना पंजाब के मजलूम लोगों लिए लड़ना पंजाब के मुद्दों से बोलना जहरीली शराब से कौन बोलिया चौधरी कृष्ण लाल बोल के है कौन बोलिया चौधरी बोलिया मैनू की लड़ा मैं की लड़ा किसी शराब के मुद्दों तो मैं पानी के मुद्दों तो की लड़ा मेरे अंदर दर्द है ना पंजाब का लोगों का तो मैं ता ही बोलना मैं सिर अड़ाने वाला मैं सिर अड़ा लैंदा उन्हें जाके बेबाक बोलता मैं बेबाक होकर बोलता मैं जे मेरे को पॉइंट होंगे ना मैं ता ही बेबाक होकर बोल तेनू फोन से रिकॉर्डिंग भेजांगे उन्हें सुनी वीर बन के भी तेरा ना की लै रहे हैं वो साडा गोल्डी वीर साडा गोल्डी भरा इहदा मतलब फिर तेरा ना वरतदे तो फिर तेरी तेरे फॉलोअर होए हो तेरे यार दोस्त होणगे यार फोन तो एक फड़ लैंदा दूजा फड़ लैंदा दूजा छड़ गया तीजा फड़ लैंदा असी भी चलो कोई कढ़ी चली जांदे असी बोले नहीं कुछ असी कुछ नहीं बोले इस करके ये तो तेन हम साफ हो गया भी मैं तेरे परिवार के खिलाफ नहीं बोलिया गा जे बोलिया तो फिर भी वीरे जे कोई मैं बोल चुकया कोई तेरे परिवार के खिलाफ बोलिया तो मैं माफ़ी मांग लेना तेतों ठीक है ना वैसे माफ़ी मैं जेकर मैं गलत नहीं करता हूँ कदम मैं रोंग नहीं हूँ चौधरी कितने रोंग रोंग नहीं होया ना चैनल पर लो रोंग हो लाइव से रोंग हो फिर भी मैं तेतों जे कि मेतों अणजाने कि मैं बोल चुकया तो मैं तेतों माफ़ी मांग लेना यार वैसे नहीं बोलिया मैं साबित कर दी कि तू मैं फिर अगे आ जा हूँ तू अगे आ जा मेरी स्टोरी पर आ जा चौधरी धरती के उत्ते ना चौंकड़ी मार के बैठा है चौंकड़ी मारी हुई है मेरी
तो इदू थले मैं जा नहीं सकता, इदू थले नहीं मैं जा सकता धरती तो, धरती के उत्ते चौकड़ी मार के बैठा ना मैं, धरातल के उत्ते बैठा है, तो मैं इदू थले नहीं जा सकता, यह भुलेखा कढ़ दी कि इतने मैं बिठाने वाले कौन है, किन्ने ने बिठाया मैनू, ये गंदियां सरकार ने जिन्ना नाम मैं अड्डा लाया, अड्डा उ ला सकता जिसे पल्ले कुछ हैगा। अकाली दल सरकार ना मैं पंगा लिया, कांग्रेस ना मैं पंगा लिया, मेरा रिकॉर्ड बोलता मलोड चा जी कि जेडे बंदे एसएचओ रहे होंगे ना, तू तो एक कॉन्स्टेबल है ना, जेडे एसएचओ रहे हैं उन्होंने जाके वे दो गड्डियां खड़ी होंगे बूहे च, तो कोठियां हेठ उत्ते टाइम गोल्ड ही पता करा ली आ जी मलोड, बच्चे को पूछ ली भी कृष्ण लाल किहड़े मकान च बैठा, मैं उस ही बैठा जिहड़ा मैं लोन लैके बनाया महकमे तो, मैं लोन लैके महकमे तो मकान बनाया, दो लोन चलते सी मेरे, सुन ला हुण, जेकर मैं कोई करप्ट हुंदा ना इहो जिहा अफसर जिवें इक बांदर जिहा बोलदा सी परसों चौथे होर आ गया सी तेरा यार, उहनूं मिला के कोई गल नहीं अजे उहदा एड्रैस भर रहे सी, जे मैं करप्ट हुंदा ना तो मैनूं इत्थे मलोड़ च नहीं कोई रहिण दिंदा सी, करप्ट लीडरां ने करप्ट अफसरां ने मैनूं मांझिया, मैं क्यों बोलदा अफसर के खिलाफ, क्यों मैं छोटे कर्मचारी के हक च बोलदा, पुलिस पीड़ित एसोसीएशन जी सा ट्रस्ट है ना, पंजाब का प्रधान भी है पंजाब का, मैं हरेक कर्मचारी के मुद्दे पर बोलदा, आ पिछे जो मैं पोस्ट भी पाई है भी छोटे कर्मचारी इंस्पैक्टर तो लैके थले तक जे किसी कोई लीडर ने रगड़ता अफसर ने रगड़ता तो चौधरी उत्थे बैठूगा धरने पर आके, फिर तू किवें कह रहा यार मेरे मगर पै गया, मैं तेरी अजे भी सपोर्ट करता पर वीर हिसाब तो देना पैना है, जेकर मैं धरती पर बैठा है ना चौंकड़ी मार के इदू थले मैं जा नहीं सकता, तो उतले पंछी है जो उड़न वाले फर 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 करते आए उड़ते हैं जो पंछी आए वो मैं लाने हैं उड़न नहीं देने, मैं लाने कि आपकी सिंचाई ना लाऊंगा, मैं भला कोई लीडर है तो भला कोई अफसर जो उड़ता ना मैं ला लेना, एक बार मैं बोल देना बाद फिर देखी जाऊ बाद की होंगे, किहड़े अफसर ने रगड़िया, तो कहना पुलिस वड्डे अफसर ने, छोटे अफसर की गल नहीं करता, एक दो छोटे भी सीगे जिहड़े उन्होंने झोली चुक बन गए सी, करप्ट अफसर ने रगड़िया, एक इहो जिहा सुनो मेरी गल शेयर करो वध तो वध, एक इहो जिहा अफसर उन्हें ना नहीं लेना तो आप ही मंजे ते है, चलो जे उन्हें की है तो भरू गल, इहो जिहा अफसर जिहनूं एक खंड की बोरी मिल गई गश्त अफसर नूं, ते ओ चंडीगढ़ भेजण वास्ते 3000 का तेल बालदा, 3000 का तेल बाल दिंदा ते बोरी खंडदी किन्नी है, इन्नी दी बोरी आउणी है 3000 का तेल, इहो जिहा अफसर सीगा ओह करप्ट सिरे दा अफसर सी जिहड़ा कि आर्मड पुलिस चों आ के पहली बार लगा सी इत्थे, उस अफसर ने मैनूं रगड़िया, मैं क्यों बोलदा अफसरां दे खिलाफ, मैं इसे करके बोलदा जे किसी नूं शक है तो पुछ लियो भी वड्डे अफसर से क्यों बोलता, मैं वड्डे अफसर ने तो लीडर ने मैनू नचोड़ता, नचोड़ मेरे बच्चे अपसैट करते हूँ, मैनू बैंक में लेंदे भी है पर मैं गंदे सिस्टम च आना नहीं चाहता, मैनू झूठ मारने पैने इतने झूठ मैं मारने नहीं, जिला मुक्तसर साहब के श्री मुक्तसर साहब के पुछ ली एक ही पुलिस अफसर से कृष्ण लाल जो अड़ता से अफसर के नाल भी मैं ये नहीं करना, मैं नहीं करता जी ये मेरे तो गलत हो, मैं नहीं करता करो तुम किसी तो होर करा लो, मैं नहीं करता, ताई मैं बाहर का रस्ता दिखाता इन्हें रल मिल के, रल मिल के बाहर का रस्ता दिखाया मैनू, जिहड़ी एक होर गल कही है तू भी जे इन चीजा से गल करनी है तो फिर चुप नहीं रहा जाता, लास्ट से तू कह के गया ना भी एस एच ओ साहब आ जाओ जी तुम हिसाब लो, तो जेकर मैं चुप है तो मेरा नजायज फायदा ना उठाओ भी, एक आ नोट कर हो ये तू धमकी ना समझी चंगा वीर पढ़ के, तू मेरा बच्चे अर गई है, बच्चे अर गई है तू मेरा, एक लैटर है 23711 कि लैटर है 2017 का लैटर है डी एस आई एस
DSIS तेन पता ही नहीं होना, तेरा तो दिमाग ही नहीं जाता उधर, कानून वाले पास तो तू जाता ही नहीं, तेरे तो होर काम ही नहीं निबड़ते। ये DSSI सिक्योरिटी ब्रांच का लैटर है 2017 के इंटैलीजेंस ने सिक्योरिटी को लिख के भेजता सी भी चौधरी कृष्ण लाल नू जे कोई गलबात होगी ये परिवार का नुकसान हो गया, कोई जानी माली नुकसान हो गया तो SHO सिटी मलोड़ की जिम्मेवारी फिक्स हो गई है। वो क्यों जिम्मेवारी फिक्स हुई है, इन्होंने ता की भी ये धक्का किया भी कल कोई गलबात कर गया तो सारे रगड़ दूँ, तो ये हम भुलेखे च ना रही धमकियां दौना ना जिते मैनू कुछ वैसे भी हो गया ना 5-7 नाल जाओगे मेरे, मैं तो जाई जवाना है पर 5-7 तुसी नाल जाओगे। SSP श्री मुक्तसर साहब की जिम्मेवारी फिक्स की हुई है, नहीं तो तुम हूँ मैंने कौन रगड़ देंगे, पता भी 5-7 अफसर ले जाने मैं नाल, मैं जिम्मेवारी फिक्स की हुई है, सुसाइड नोट दिता हो मैं कहते भुलेखे भुलेखे च ना रहे हो, जब बोलता ना चौधरी ता बोलता है किले तो बोलता मैं, मेरा किला कायम है तो तुहाडे किले हिल नहीं जाते हुण हिलन लग पे। NGO हुण आ गया रजिस्टर्ड बारे, पहला तो वीरे NGO तेरी रजिस्टर्ड नहीं, कोई रजिस्टर्ड नहीं कराई, तू कहना लॉकडाउन दे विच जी टाइम नहीं लगा, यार लॉकडाउन तो मार्च तो होया, तू तो सेवा कर रहे हैं अपने 2018 तो मार्च दे विच लॉकडाउन हो गया, ते तू तो 2018 तो सेवा कर रहे हैं भाई जी, उदों नहीं रजिस्टर्ड कराई, 2018 भी तेरे को 19 भी सी, 20 दे विच आया तेरे को 2 साल से क्यों नहीं रजिस्टर्ड कराई, पर तेनू पता ही नहीं रजिस्टर्ड होनी है कि नहीं होनी, बस तू तो सेवा का मड़ासा मार लिया मैं सेवा करनी है, तो इन अफसर भी नहीं पता सीगा भी 1469 फिकरे के तहत असी मंजूरी भी देनी है, इनू मंजूरी मिलती है फिकरे के, पंजाब पुलिस रूल का फिकरे तो पढ़िया कर, कानून तो बाहर नहीं जा सकते आप, जी पंजाब पुलिस का जो कानून ना बनया हो ना, पंजाब पुलिस का PPR पंजाब पुलिस रूल ना हो असी तो शाम को धज्जियां डावांगे कानून दियां, असी तो अफसर के गल पै जाएंगे, असी तो आपस लड़ मर के मर जाएंगे, असी तो वेखने नहीं किधर चलते हैं, इस करके रोजनामचा बनाया, रोजनामचा इस करके रखे पुलिस ने PPR का फिकरे तहत रजिस्टर नंबर 2 दे भी जिथे भी जाऊगा रवानगी करके जाऊगा, रोटी खाने जाना फिर भी रवानगी होगी मुंची की, तू यार किहड़े थाने च लगा रहे कित्थे कित्थे रवानगियां कीतियां, तू कित्थे सेवा करन जांदा सी, तेरी रवानगी होई है कित्थे भी फलाने पिंड की मैं जांदा सी, तैनू फ्री किहड़े अफसर ने किया है, RT पाई है 2018 तो मैं भी 2018 के कौन अफसर सीगा इत्थे लगा जो तो तू सेवा शुरू की है, उस अफसर का नाम ही आ जाना है, उदू बाद NGO रजिस्टर्ड होई है या नहीं हुई वह भी आ जाना है, उदू बाद किन्ने मैंबर है वह भी आ जाना है, सारी चीज़ मेरे को आनी है, उन्ना चेर मैं कुछ नहीं करना गा, उन्ना चेर मैं चुप है, ऐ हिसाब ना बननी नहीं गल, नाले मैं तो यार RT पाई बैठा है, मैं तेनों हफ्ता दिता से तुम्हें एक अज हफ्ते तो 3 दिन टप गए, मैं 3 दिन बाद बोलन लगा, तुम्हें पता है भी वीडियो वायरल हो गई है, एक हफ्ता उन्हें देता भी एक हफ्ते हिसाब दे दौ, अज तू हिसाब लेके आ गया तो उदे दूजे तीजे दिन चौथे दिन पांचवें दिन आ जाता, हूँ यह हिसाब नहीं होना, हूँ तो मैं कंप्लेट भी कर चुके हैं यार, देख ED नू तेनू पुछना है, ED ने तेनू पुछना है, इनकम टैक्स वाले ने तुहानू पुछना है, इंटैलीजेंस अपने विजिलेंस ब्यूरो ने तुहानू पुछना है, होम राइट्स ने तुहानू पुछना है, DGP साहब ने तुहानू पुछना है, कित्थे कित्थे जवाब देंगे, नोटिस तो मेरे ख्याल आ गए होने तेनू शायद, कित्थे कित्थे जवाब देंगे वर्ल्डी, ये तू कहेंगे ना कृष्ण लाल हिसाब ले लो, मैं हिसाब नहीं लैंदा तेरे तो, ना मैं हिसाब लेना है, क्योंकि मैं क्यों लवा हिसाब यार, मैं तो एक संकेत दिता जी पब्लिक नूं भी इत्थे कुछ गड़बड़ लगती है, जे गड़बड़ सी तां तुसीं बोल पे हो, हुण तुसीं हिसाब जे सोशल मीडिया से पैसे इकट्ठे किए सोशल मीडिया से हिसाब दो, आपकी Facebook से रात वाला हिसाब तां पा, मैं क्यों बोलिया सी पहले दिन
लिया मैं पहले दिन क्यों बोलिया सी चौधरी किले से बोलता है लियाओ जी रिकॉर्डिंग लियो ये तेन सुनाई नहीं होनी कह रहे हो सुन लो अपनी शेयर करो जी मैं ना तुहाडी गल करा देना मैं एक मिनट वेट करो एक मिनट अपलोड हुई है फेसबुक ते पेज ना पंजाबी पेज हां जी हां जी सर हां जी सर कृष्ण लाल सर बोल रहे हां बिलकुल जी बिलकुल हां कृष्ण लाल बोल रहे हां जी सर जी अभी मेथों ना सेवा भेजी थी अभी तिना की नाल लै रहे हो ना वीरा का जी ਸਾਡਾ ਫੋਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੱਕਦੇ ਹੈਗੇ ਮੈਂ ਉਹੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੱਚੀਆਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਬੋਲਦਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਸੱਚਾਈ ਤੇ ਜਦੋਂ ਰਿਕਾਰਡ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਜਾਏ ਫਿਰ ਬੋਲਦਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਰਾਤ ਵੀ ਇੱਕ USA ਤੋਂ ਫੋਨ ਆਇਆ ਜੀ 13 ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨੰਬਰ ਹੀ ਬਲੌਕ 'ਚ ਪਾਤੇ ਉਹਨੇ ਯਾਰ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਭੇਜੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਰਿਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਸਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰ ਕਰਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਣਾ ਜਾਂਦੇ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਬਰੋ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਭਾਜੀ ਉਹ ਤਾਂ ਫੋਨ ਹੀ ਚੱਕ ਰਹੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਜੀ ਪਤਾ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹ ਆਪਦੇ ਨੰਬਰ ਪਾਈ ਜਾਂਦੇ ਆ ਦੋਵੇਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੰਬਰ ਕੰਟੈਕਟ ਸਭ ਪੁੱਛ ਲਈਏ ਰਿਜਨਲ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਗੋਲਡੀ ਦਾ ਪਤਾ ਪੱਤਰ ਗੋਲਡੀ ਦਾ ਪੂਰਾ ਨਾਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗੋਲਡੀ ਪੀਪੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਹਾਈਫਾਈ ਕਰੀ ਬੈਠਾ ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਪ੍ਰੀਤ ਨਾਮ ਤੇ ਕੋਈ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਗਈ ਸੀ ਸੇਵਾ ਉਹ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਆ ਜੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਭੇਜ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਪੁੱਛੂਗਾ ਮੈਂ ਅੱਜ ਵੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਹੈ ਜੀ ਦੇਖੋ ਕੈਂਸਰ ਦੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਆ ਦਿਖਾ ਦੇ ਰਸੀਦ ਦਿਖਾ ਦੇ ਹੁਣ ਆ ਦੇਖ ਲਿਓ ਰਸੀਦ ਮਨਿੰਦਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਆ ਗਈ ਹੈ ਇਸ ਕਿਲੇ ਤੇ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਇਹ ਹੁਣ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸੁਣਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ NRI ਵੀਰ ਦੀ ਮੈਂ ਸੁਣਾਤੀ ਹੈ ਇਹ ਮੈਂ ਅਜੇ ਕਾਊਂਟ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ ਮੈਂ ਦਿਖਾ ਦੇ ਵੀਰ ਆਪਣੇ ਆ ਦੇਖ ਲਓ ਆ ਰਸੀਦ ਆ ਓਏ ਗੋਲਡੀ ਅਜੇ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗਾਂ ਬਹੁਤ ਪਈਆਂ ਫਿਰ ਚਲਾਵਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕੇ ਟਾਈਮ ਦੀ ਨਾ ਫਿਰ ਸੂਤ ਆਉਂਦਾ ਕੰਮ ਪੱਤੇ ਪੁੱਤੇ ਸਿੱਟੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣੇ ये हुण काहदी पैसे आए सी दसा 8100 यूरो आया सी ये किन्ना बनता है किन्ना बन गया 6.5 लाख रुपया आया सी ये 6.5 लाख रुपया ये आया सी हुण मैं कोई रिकॉर्डिंग तो नहीं आपदे कोलों कीती कोई रिकॉर्डिंग नहीं ना कीती आपदे कोलों भी मैं आपदे कोलों किसे तो कराती होवे ये किसे NRI दा फोन है यूरोप देश दे विचों यूरोप चों आई है मैनू ये तुहानू मैं दिखाती है किसी ने रिकॉर्डिंग नहीं सुनाई होनी किसी NRI वीर की ठीक है ना जी ये रिकॉर्डिंग भी सुन ली है ये हुण पैसे आए हैं देखो कादे चो आए हैं ये तुसी पैसे ले हैं व्हीलचेयरां दे व्हीलचेयरां कड़ियां होंदियां 6.5 लाख रुपया आया ते वह जिहड़े बाई दी वीर रिकॉर्डिंग आई है ना वह कहिंदा जी मैनू जिहड़े इत्थे 4-5 मुंडे पंजाब तो इत्थे बैठे हैं वह मैनू बार बार पुछदे यार तुसीं पार्टी डिटेशन तो बई जी वह नंबर ही ब्लॉक च अपने इस करके इत्थों तुहाडा रौला पिया इत्थों तुहाडा स्यापा पै गया तुसीं फोन उन्होंने ब्लॉक च करते जेकर ब्लॉक च ना करते तो तुहाडा आह काम चली जाणा सी हुण तुसीं देख लो रिकॉर्डिंगां मेरे कोल बहुत पईआं बहुत रिकॉर्डिंगां हुण ये एक चीज़ होर सुनो ये कह रहे हैं कोई NRI वीर दसे सानू आ हुण NRI वीर ने दस्या होए ये छुट्टी भी आउणगे हुण ये छुट्टी आ रहे मुंडे बहुत दलेर मुंडे आ ये छुट्टी भी आ रहे हैं ते इन्हां नूं बुला के कदों मत्थे भी लाऊंगा तू कहिंदा इन्हां भी NRI वीर बोले कोई मैं पाया आ बोल पे है हुण दस किवें करनी है चोरी रुपये की भी उन्नी है उन्ना जुर्म लगना है तो चोरी 1 करोड़ की भी उन्नी है उन्ने जुर्म लगना है
ठीक है जी, फ्रॉड जिहड़ा 1 रुपये का भी उन्ना है ते करोड़ का भी उन्ना है, ते जिहड़ी धारा है 420 लगनी है, 420 IPC ते नाल हुण गांह दसूंगा कड़ियां कड़ियां लगदियां, ये सुनी चलो हुण। एक बार 420 दे आ गए आपां जिहड़ा तुसीं फ्रॉड कीता उन्हां बंदिआं नाल, उन्हां तों पैसे लै ले, उन्हां दा ब्लॉक पा गए, उन्हां दा फर्ज नहीं बनता भी असीं पुछीए तुहाडे कोलों, जिहड़ा ब्लॉक पाया वह भी दिखावा तैनूं हुण, मेरे को टाइम है नहीं गा, नहीं मैं तैनूं वह भी दिखाता स्नैपशूट आए ब्लॉक के भी आह देखो जी ब्लॉक तैनूं मैसेज कर रहे हैं, तू कर रहे हैं बई जी उन्होंने कहा मोबाइल नंबर सेंड करो इस बंदे का, तू मोबाइल नंबर नहीं सेंड कर रहा, सेंड नहीं कर रहा, उस बाद तू ब्लॉक कर रहा यार, मोबाइल नंबर सेंड करेगा तो पैसे आने, ये मतलब कितने ना कितने काला माला है। हुण आ जा टी शर्टा पे लिया भी स्नैपशूट कढ के दे मैं, हुण आ जा रणजीत ते आ जा रणजीत वाली है ना, आ रणजीत दी रणजीत दी तेरी मासी का मुंडा पता नहीं भूआ का मुंडा यार, एदी आईडी दे उत्ते देख की लिखे है केड़ी हेल्पिंग हैंड है, फोटो लगी है ना रणजीत दी, नंबर भी उत्ते लिखे मोबाइल नंबर 84400 पता नहीं कितना है, एदे ते लिखे है पंजाब पुलिस हेल्पिंग हैंड गोल्डी पीपी। हुण मैनू दस भी ये रणजीत सिंह आपदी आईडी दे उत्ते पंजाब पुलिस का लोगो ला सकता है, की ये लिख सकता आपदी आईडी दे उत्ते पीपी पंजाब पुलिस, कौन है यह बंदा, परचा इतने भी होना है कॉपीराइट्स का परचा होगा इतने भी ना, वोट वांटी तो लगनी लगनी 420 ते IP दूजी अपने कॉपीराइट्स का भी परचा होगा, इन्हें कापी की है, कापी की है पंजाब पुलिस की किहड़े डिपार्टमेंट की, जिहड़ी कि पंजाब दे ऑल इंडिया दे विच मन्नी हुई पुलिस आ उहदी कापी की है ने, ये कौन बंदा है यार, कौन रणजीत है, यह सिपाही है हौलदार है कि थानेदार है, किवें इहने आपदी आईडी दे उत्ते पंजाब पुलिस गोल्डी पीपी लिखता यार, इहदा बाद तुसीं बेवकूफ बना रहे हो सारिआं नूं, किन्ने पैसे आए इहदे खाते च, टी शर्ट इहदे पाई हुई किन्ने पैसे आए है दस, किन्ने पैसे आए इहदे खाते च, तेरे नाल जांदा सी ना इह, तेरे नाल जांदा सी इह, ते फिर इहदे खाते च पैसे भी आए जिहड़ी आईडी है उह दस किन्ने पैसे आए, मनिंदरजीत कौन है, मनिंदरजीत का तो बड़ा हिसाब था वड्डा पिया, हुण होर सबूत दईए, होर सबूत देवा भाई, होर चाहिए है, अज इन्नी कि नहीं सार लै यार, किन्ने मैंबर सी तुसी NGO दे विच, किन्ने मैंबर सी 9 कि 10, आ देख ला आ पढ़ ला हुण तेरे मैसेज आए, तैनू लोग फोन करते हैं तू की कुछ लिख के भेजदा, आउंदा नजर कि नहीं, आ तेरा ही है ना, आ देख अज सारिआं दे ना मूँह बंद कर देने मैं, आ कौन है गोरा ना, ये मोर का भी लगी है बैंक की कॉपी है, हाँ बैंक की कॉपी से मोर लगी हुई है, ये किवें आ गई साडे कोल यार, मनिंदरजीत सिंह, मनिंदरजीत इहदी पर्चियां भी पईआं हैगीआं, पर्चियां मेरे कोल वाधू पर्चियां, पर्चियां देवांगे रोक के देवांगे, पर ऐ हिसाब नहीं होना यार, ऐ नहीं हिसाब नहीं, ऐ मैं असीं सिर सफाई नहीं भरावा, सिर सफाई करा दे NRI नूं, जा NRI नूं सिर सफाई करा दे वीरां नूं मेरिआं नूं, जिथों मुद्दा उठिआ पंजाब दे लोकां नूं सिर सफाई करा दे भी मैं हिसाब आए देना है, जा तैनूं छड्ड दांगे जा हिसाब कर दे, पर जिहड़ी मैं पहली चीज़ तैनूं कहती है ना भी इंडीकेशन चलता है तां जांदा है, उहदे ते बड़ी गौर रखी,
ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਗੌਰ ਕਰਕੇ ਚੱਲੀ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਸਹੁੰ ਪਾਵੇਂ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾਵੇਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਗੌਰ ਰੱਖ ਲਈ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਬਹੁਤ ਸਰਵਿਸ ਕਰਨੀ ਹੈ ਗੋਹੜੀ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਸਰਵਿਸ ਕਰਨੀ ਅਜੇ ਹੌਲਦਾਰ ਵੀ ਬਣਨਾ ਸ਼ਾਇਦ ਥਾਣੇਦਾਰ ਕਦੇ ਸਬ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਵੀ ਬਣਨਾ ਐਸ ਐਚ ਓ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਵੀ ਬਣੇਗਾ ਯਾਰ ਆਹ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਪੈ ਗਿਆ ਡਿਊਟੀ ਕਰ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਤੇਰਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਆ ਵੀ ਤੇਰੇ ਅਫਸਰ ਤੇਰੇ ਮਗਰ ਲਾ ਦੇਣਗੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾ ਦੇ ਆ ਜਿੱਦੇ ਤੇਰੇ ਆਰ ਟੀ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਈ ਨਾ ਮੇਰੀ ਸੀ ਪੀ ਆਫਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਤੇਰਾ ਹਿਲਜੁਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ ਆਰ ਟੀ ਹੁਣ ਪੜ੍ਹ ਲਈ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਪਾਈ ਹੈ ਹੋਰ ਦੱਸ ਹੁਣ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਤੈਨੂੰ ਵਘੇਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਬਾਈ ਵੀ ਟੀ ਸ਼ਰਟ ਪਾ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਆਹ ਹੁਣ ਤੇਰੀ ਹੈਲਪਿੰਗ ਹੈਂਡ ਦੀ ਦਿਖਾਤੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਆਈ ਡੀ 'ਤੇ ਆਪਦੀ ਆਈ ਡੀ ਹੈ ਇਹਦੀ ਫੋਟੋ ਇਹਦੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਸਨੈਪਸੂਟ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਇਹ ਦੱਸ ਲਿਖ ਸਕਦਾ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਲਿਖ ਸਕਦਾ ਫਿਰ ਇਹ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਬੰਦਾ ਹੋ ਕੇ ਤੇਰੀ ਸ਼ਹਿ 'ਤੇ ਇਹਨੇ ਆਪਦੀ ਆਈ ਡੀ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈਲਪਿੰਗ ਹੈਂਡ ਗੋਲਡੀ ਪੀ ਪੀ ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਫਸਾਊਗਾ ਨਾਲ ਸਾਜਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਫਸਾਊਗਾ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਜਿਸ਼ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਨੌ ਮੈਂਬਰ ਸੀਗੇ ਨੌ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੇ ਅਕਾਊਂਟ ਨੰਬਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਡਿਟੇਲਾਂ ਅਤੇ ਸਚਿਨ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲਾਲਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਧਰ ਜਾ ਵੜੇ ਹੋ ਸਚਿਨ ਜੀ ਉਹ ਲਾਲਾ ਜੀ ਕਿੱਧਰ ਜਾ ਵੜੇ ਹੋ ਆ ਜਾਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਛਣਾ ਤੁਸੀਂ ਰਿਟਰਨਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਭਰਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਚਿਨ ਨੂੰ ਲਿਆ ਇੱਕ ਦਿਨ ਯਾਰ ਲਾਈਵ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣ ਬਾਈ ਯਾਰ ਗਏ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਵੀ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਬਿਜ਼ੀ ਹੋ ਗਏ ਹੁਣ ਮੈਂ ਲਾਈਵ 'ਤੇ ਆਇਆ ਕਰੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਨਾ ਸੁਣੀ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਲੁਧਿਆਣਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰਾ ਲੁਧਿਆਣਾ ਜਾਣਦਾ ਇੱਕ ਅਫਸਰ ਦੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਪਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਗੋਲਡੀ ਹੁਣ ਤੂੰ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਨਾ ਮਰਾ ਦੀ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਅਫਸਰ ਦੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਪਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਅਫਸਰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਆ ਵੱਡੇ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਆ ਮੈਂ ਇੱਕ ਇਮਾਨਦਾਰ ਸੱਚਾਈ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਪਈ ਆ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰ ਦੱਸੋ ਗੋਲਡੀ ਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਆ ਹੁਣ ਜੇ ਮੈਂ ਉਹ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਸੁਣਾ ਦਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਸੀਨੀਅਰ ਆ ਉਹ ਡੀ ਐੱਸ ਪੀ ਰੈਂਕ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੇ ਮੈਥੋਂ ਸੀਨੀਅਰ ਆ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਉਹ ਚਲੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੇ ਤਾਂ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਆ ਉਹ ਡੀ ਐੱਸ ਪੀ ਹੋਇਆ ਤੇਰੇ ਹੀ ਲੱਗਾ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਚਲੋ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੈਂ ਐਡਾ ਧੋਖੇਬਾਜ਼ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਸੁਣਾ ਦੂੰਗਾ ਉਸ ਅਫਸਰ ਦੀ ਵਾਇਡਿੰਗ ਹੈ ਵੀ ਯਾਰ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੈ ਵੀ ਕੀ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਹੁਣ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੱਸ ਕਿਹਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਉੱਪਰਲਾ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾੜਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਲੱਗਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਵੀਰੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਗੋਲਡੀ ਤੂੰ ਡਿਸਿਪਲਿਨ ਫੋਰਸ ਦਾ ਭਰਤੀ ਹੋਇਆ ਡਿਸਿਪਲਿਨ ਫੋਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਟੀਬੰਦ ਫੋਰਸ ਦਾ ਇੱਕ ਤੂੰ ਕਰਮਚਾਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਆਪਣੇ 'ਤੇ ਬਣਦੀਆਂ ਕਾਨੂੰਨ ਦਾ ਕਾਇਦਾ ਵੀ ਤੂੰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਜਾਂ ਅਣਖੇਲਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਜਲੰਧਰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਣਾ ਜਿੱਥੇ ਰੁਕ ਰੁਟੀ ਕਰਕੇ ਆਏ ਉਹਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਦਾ ਪਾਇਦਾ ਵੀ ਤੂੰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਵੀ ਕੀ ਤੇਰੀ ਐਨ ਜੀ ਓ ਰਜਿਸਟਰਡ ਹੈ ਤੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ 1,52,00,000 ਰੁਪਈਏ ਆਏ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ 1,52,00,000 ਰੁਪਈਏ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਏ ਹੈ ਉਹ ਸੇਵਿੰਗ ਕਿੱਥੇ ਕਰਾਏ ਆ ਤੂੰ ਕੀ ਐਨ ਜੀ ਓ ਦੇ ਅਕਾਊਂਟ 'ਚ ਕਰਾਏ ਆ ਐਨ ਜੀ ਓ ਦਾ ਅਕਾਊਂਟ ਖੁੱਲ੍ਹਦਾ ਇੱਕ ਸਾਂਝਾ ਅਕਾਊਂਟ ਖੁੱਲ੍ਹਦਾ ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਲੱਗਦੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ 7 ਮੈਂਬਰੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਕੀ ਉਸ ਅਕਾਊਂਟ 'ਚ ਆਏ ਹੈ ਜਾਂ ਤੇਰੇ ਸੇਵਿੰਗ ਖਾਤੇ 'ਚ ਆਏ ਆ ਜਾਂ ਤੇਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਦੇ ਸੇਵਿੰਗ ਖਾਤੇ 'ਚ ਆਇਆ 1,52,00,000 ਰੁਪਈਏ ਰਣਜੀਤ ਉਹਦਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਕਿਹਨੇ ਦੇਣਾ ਹੈ ਸਚਿਨ ਮਨਜਿੰਦਰ ਜੇਕਰ ਤੂੰ ਪੈਸੇ ਆਏ ਆ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਪੈਸੇ 1,52,00,000 ਤੂੰ ਮੰਨਿਆ ਰਾਤ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਆਏ ਆ ਆਏ ਜ਼ਿਆਦੇ ਆ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਸਾਬਤ ਕਰਦਾ ਤੈਨੂੰ 1,52,00,000 ਰੁਪਈਆ ਤੈਨੂੰ ਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਤੇਰਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਪੈਸੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ ਆਏ ਆ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਟਰਨ ਭਰਾਂ ਰਿਟਰਨ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਭਰੀ ਤੂੰ ਚੂਨਾ ਲਾਇਆ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਾਰਵਾਈ ਤੇਰੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਤੂੰ
तेरे नाल सरकार खड़ी है। तू चूना भी लाया सरकार नू, किन्ना टैक्स खाता उन्हां दा, 1,52,00,000 दा टैक्स बना किन्ना बनता है, रिटर्न भरनिया पैंदियां, आडिट हुंदा हर साल, तू आडिट कराया, तेरी यार एनजीओ रजिस्टर्ड ही है, आडिट कितों कराएगा, फिर तू आ कि एनजीओ दे विच पैसे ले रहे यार, ये कितों कितों तू पैसे पा दे, किहदे किहदे खातियां च पैसे पा रहे। इत्थे तू जुर्म दा भागी बन गया, एनजीओ ते रजिस्टर्ड नहीं, पैसे तू लै रहा है, डोनेशन ही नहीं ले सकता तू, तो यार किवें डोनेशन ले लेगा, जो तेरे को एनजीओ रजिस्टर्ड डोनेशन ले नहीं सकता, इहदा मतलब तू फिर इहदे विच तुसीं गलत कीता है। वड्डी गलत आ, तू एनजीओ ते आ जा, भी एनजीओ वाला जिद्दे मेरे कोल आ गई आरटी ते एनजीओ तो पहला स्टार्ट करूँगा, ये हिसाब सूब तो बाद च होई जाने, वो एनजीओ जिन्हां ने इनक्वायरी लगनी है उन्होंने हिसाब ला लेना तेरे तों, फिर लिया भी कली कली चीज़ लिया, ये तेरे ते कार्रवाई बनती है इनकम टैक्स वाले वालों की, हेड ईडी डिपार्टमेंट वालों तेरे कार्रवाई बनती है, ये मेला मूला भी करती हैं बाहरों लोगों ने। हुण तू आ जा, जिहड़ा राशन वंडिया, राशन किन्ने की किट बनती है, 800 की किट बनती है राशन की, मेरे ख्याल 800 की होनी नहीं, जिहड़े तुसीं लफाफे च लिजांदे रहे हैं ना, वो 800 का समान नहीं सी, असी भी वंडिया मलोट के, असी वंडिया पता कितों है, असी साडे मलोट चों कट्ठे करके महल्लियां दे विच राशन वंडिया लॉकडाउन च, पता कर ली, तो मैनू इन्ना माण महसूस करदा है कि साडे मलोट शहर के जिहड़े वासी है ना, वो कहिंदे भी अज्ज राशन वंडना तो कृष्ण लाल नूं नाल लेके चलीए, मैं इन्ना क माण महसूस करदा मलोट ते। 800 की किट 6200 ते 50 फैमिलियां नूं वंडिया लगदा, तुसीं 50,00,000 का राशन बन गया, 50,00,000 का राशन वंडिया, तुसीं कहना ना लॉकडाउन दे विच मैं राशन वंडिया, 50,00,000 का राशन बन गया, तो किहड़े स्टोर तो लिया वो मैनू बिल लवांगे तेथों, असीं किहड़े किहड़े स्टोर तो खरीदिया, हुण तैनूं राह मिली जांदे लगदे, हुण बिल नहीं बनने, ये मैं पहले ही वीडियो पाती सी, कोई जाली बिल बुलाउण की कोशिश ना करे, कोई भी फर्म वाला, कोई होलसेल वाला, कोई बैड वाला, कोई पेटी वाला, कोई अलमारी वाला, कोई टीवी वाला, कोई LED वाला, कोई फर्नीचर वाला, कोई जाली बिल ना बनाओ, मैं पहले वीडियो पा चुके अज तो 10 दिन पहला। अच्छा हुण 50,00,000 का राशन आ गया, 800 किटा 800 रुपये के हिसाब न किट बन गई, वह वंडता तो किहड़े स्टोर तो लिया, ये भी क्लीयर हो गया, किन्ने हो गए हुण तेरा 50,00,000 तो गया अलग, तो अगे आ जा, तू 63 घर बनाए है, तू आप मनिया रात 63 घर के उत्ते कितना पैसा खर्च कर सकता तू, एक रसोई एक बाथरूम जे तू एक लैटरन बनावे, तो तू 1.5 to 2 lakh क्या, चल 1.75 दे आ जा, भी इन्ना क लगता, क्योंकि अच्छ महंगाई बहुत है, इट्टा भी बहुत महंगी है, सीमेंट बहुत महंगा है, सरिया दिहाड़ी भी 500 रुपये दूजे की दिहाड़िए की, तो 600-700 रुपये वो लै जाता अपना मिस्त्री, वो दिहाड़ियाँ 63 घर बनाए है, 1,75,000 ला ला, 1.25-2 lakh के हिसाब ने एक मकान पर ला ला, 63 नूं गुणा कर, हुण ये बन गया 1,10,25,000, ठीक है बन गया 1,10,25,000 ये बन गया, तो वेचे दे 50,00,000 होर पा दे वेचे दे, कितना बन गया 1,10,00,000 ना 1,60,25,000, 10,00,000 फिर वध गया तेरे को, 8,00,000 वध गया, 1,52,00,000 तू कह भी आया मेरे को, ये तेरिया फिक्र गलत है, ठीक है, फिर यह भी मनिया तू बाई को बघेले को भी कैश भी आता रहा, वो कैश कितने है, उन्होंने रसीदा भी कट्टिया होनी तू कैश दिया कि वैसे ले लैके जेबा च पाते रहे हो, फिर तुहाडियां वीडियो कट्ठिया दी चलिया, इटली वाले भी चलिया तेरिया, प्रीत बाई का भी चलिया, इन्होंने जी वीडियो बनी है, तो वह वीडियो का हिसाब का वखरा है, ये तू आप दे रहा है, हूँ तू कह रहा है कि भी मेरा उन्होंने कोई संबंध नहीं है, संबंध क्यों नहीं, बड़िया गड्डिया भज भज के तो तू पहला अगली सीट पर बहिंदा सी, दूजी तो वह बहिंदा सी, पिछली सीट पर दूजा बहिंदा सी, इडली उडली वाले अर्गे
तू कहना मेरे संबंध नहीं, तो ये जरा वो हिसाब किताब किने देना है। तैनू डर हुण ये लगता है, सुन मेरी गल, तैनू डर ये लगता है तू पुनीत ना भी गुस्से हो गया, क्यों होया है भी तू यार पंगा खड़ा नवा करता 50 लाख का कह के, 50 लाख मन गया ना भी उरू आया है, वो आया 6 महीने हो गए तेरे नाल, मैं देखा उतरिया फिर, तो तू तो 2018 तो है, 50 लाख वो 6 महीने च 4-5 महीने हो गए वो तो वह, क्योंकि वह पहला है ही नहीं सी, बाद च आया। तो वो एक गल होर भी कह रहा भी मैं गोल्डी बाई तो 50 लाख लैके सेवा शुरू की थी धारा, ये भी सामने आनी गल, तो तेरा तो फिर करोड़ों के हिसाब ना जाना यार, 1.5 करोड़ तो बनना ही नहीं, ये तो करोड़ों के हिसाब ना जाना है, वो पैसे कितने है, रसीदा भी लैनिया तथों असी कितों कितों स्टोर तो बिल खरीदा रहा तू, समान खरीदा रहा, ये पेजा तो वक्रो वक्रे पेजा पर अपनी चलती सी वीडियो, तो वक्रो वक्रे पेजा पर 4-4 महीने 3-3 महीने चलती सी, ते वो पैसे भी आए उन्होंने वीडियो से, उन्होंने वीडियो का की करना यार, उन्होंने टी शर्टा का की करना जिहड़ियां पा के लोगों के खाते दिते है, अगे आ जा फिर हुण। तू रात कहा कि 10 लड़कियां दे मैं लख लख रुपये का समान दिता, 10 लड़कियां यार, हरेक लड़की को 10-10 1-1 लख का दे गया, कित घट वध नहीं फिक्र हुई तेरी, कई बार समान आप यार वह जहाँ मिल जाता, कई बार महंगा मिलता, कई बार सस्ता, कित यह होया कि 90,000 ਦਾ ਕੋਈ ਹਿਸਾਬ ਆਇਆ ਹੋਵੇ, 95,000 ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਆਇਆ ਹੋਵੇ, 97-98-99,000 ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਯਾਰ 10 ਲੱਖ ਦਾ ਹੀ ਸਮਾਨ ਦਿੰਦਾ ਰਿਹਾ ਹਰੇਕ ਥਾਂ 'ਤੇ। ਤੋਂ ਕਈ ਥਾਂ 'ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵੀ ਪਬਲਿਕ ਉੱਥੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਸਮਾਨ ਵਾਸਤੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਘੱਟ ਪੈਸੇ ਲੱਗਦੇ ਆਪਣੇ, ਕਈ ਵਾਰੀ 30-40 ਨੇ ਸਰ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਤੇਰੀ ਚੀਜ਼ 30-40 ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ, 1 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਤੂੰ ਲਾਇਆ ਗਿਆ ਸਮਾਨ ਦਿੱਤਾ, ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਵੀ LED ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਹੈ, ਬੈੱਡ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਹੈ, ਫਰਿੱਜ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਹੈ, ਕੂਲਰ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਹੈ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ 30-40 ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਸਮਾਨ ਬਣਨਾ ਹੈ। ਤੂੰ ਯਾਰ 1 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਪਾਈ ਜਾਂਦਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੈਂ 25-25 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਈਆ ਦਿੰਦਾ ਰਿਹਾ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ 1 ਲੱਖ 'ਤੇ ਆ ਗਿਆ, ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਮਾਹੌਲ 'ਚੋਂ ਸਮਾਨ ਚੱਕਦਾ ਰਿਹਾ ਵੀਰੇ, ਇਹ ਵੀ ਬਿੱਲ ਤਿਆਰ ਰੱਖ, ਫਿਰ ਤੂੰ ਆ ਜਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਾਏ ਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਮੈਂ 4 ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਾਏ ਆ ਪੱਥਰੀਆਂ ਦੇ, ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗਦੇ ਆ ਬਾਈ ਪੱਥਰੀਆਂ ਦੇ, ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗਦੇ ਆ ਪੱਥਰੀਆਂ ਦੇ ਵੀਰੇ ਦੱਸੀ, ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਦੇਵਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ, ਇੱਕ ਤੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਕੱਲ ਕਲਾ ਤੋਂ, ਉਹ ਮੈਂ ਪਰਸੋਂ ਚੌਥੇ ਚਲਾਈ ਹੈ, ਕੱਲ ਕਲਾ ਤੋਂ ਵੀਡੀਓ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਪੱਥਰੀਆਂ ਆ ਬੰਦੇ ਦੇ, ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਣਾ ਸੀਗਾ, ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਚੱਕੀ ਖੜਾ, ਤੂੰ ਨਲੀਆਂ ਚੱਟੀ ਜਾਂਦਾ ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ ਦੀਆਂ, ਉਹ ਤੂੰ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇਰੀ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਬੰਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਨਾਂ 'ਤੇ ਪੇਜ 'ਤੇ ਚੱਲੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਲਿਆਵਾਂ ਗੜੀ 'ਚ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਚੱਲੀ ਪੇਜ 'ਤੇ, ਘੱਲ ਕਲਾਂ ਤੂੰ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਆਇਆ, 5,000 ਰੁਪਈਆ ਤੂੰ ਇੱਕ ਦੇ ਕੇ ਆਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰੇ, ਇੱਕ ਤੂੰ ਰਾਸ਼ਨ ਜਿੱਥੇ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਰਾਸ਼ਨ ਉਹ 1,500-2,000 ਦਾ, ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਪਤਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਇਆ, ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚੋਂ ਇਲਾਜ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ, ਕਾਹਦੇ 'ਤੇ ਇਲਾਜ ਹੋਇਆ ਉਹਦਾ, ਮੋਦੀ ਵਾਲੇ ਕਾਰਡ 'ਤੇ ਭਗਤ ਪੂਰਨ ਸਿੰਘ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਹੋਇਆ ਇਲਾਜ ਉਹਦਾ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਪੱਥਰੀਆਂ ਨਿਕਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚੋਂ, ਮੋਗੇ 'ਚੋਂ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਦੇ ਵੀ ਆਹ ਵੀਡੀਓ ਤੇਰੀ ਕਿੰਨੀ ਚੱਲੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਪੈਸਾ ਆਇਆ ਹੋਊਗਾ ਤੇਰਾ। ਉਹ ਵੀਰੇ ਬੜਿਆ ਕੁਛ ਨਿਕਲਣਾ ਜੀ, ਬੜਾ ਕੁਛ ਨਿਕਲੂਗਾ ਯਾਰ, ਹੁਣ ਤੇਰਾ ਹਿਸਾਬ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਸੀ ਕਿਹੜੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਤੂੰ ਪ੍ਰੀਤ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਤਾਂ ਲਾ ਲਿਆ ਵੀ ਚੱਲ 50 ਲੱਖ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਅਤੇ ਮੈਂ 1 ਕਰੋੜ ਕਹਿੰਦਾ, ਯਾਰ ਤੂੰ ਤਾਂ 2018 ਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਵੀਰੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਧਮਕੀਆਂ ਧਮਕੀਆਂ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਛੱਡ ਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਚੌਧਰੀ ਧਮਕੀਆਂ ਧਮਕੀਆਂ ਤੋਂ ਘੱਟ ਹੀ ਡਰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਧਮਕੀ ਆ ਗਈ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਦਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ।
मैं कोई चोर नहीं गा वीरे, मैं आपदे ते धप्पा नहीं लाउणा इन्हां लई वीरां तों, दुनिया तों मैं धप्पा नहीं लाउणा, मैं तेरे अंदर वड़ के तेरे विच हिसाब लै जा, मैं नहीं हिसाब लैण आ सकदा, हिसाब दे जिवें पैसे इकट्ठे कीते होवे हिसाब दे, सोशल मीडिया ते हिसाब दे। पहला तो तेनू रात नू फर्ज बनता सी, जिहड़ा तू हिसाब रात दित्ता ना वह रात नू आपदी पेज ते पा लेना चाहीदा सी, वह क्यों नहीं पाया? इस करके वीरे गोल्डी तू मेरे बच्चे वर्गा है, पुत्रा मैं तेरी उन्नी कदर करदा जिन्नी मैं दूजिया की करदा, ये नहीं गा भी तू ये तेरे ते कोई एलीगेशन लग रहे हैं तू डी च आ गया कोई गल नहीं, पर वीरे ये ना काम कर, तेरे एक चीज़ होर सुन ला, तेरे मगर किसी अफसर ने नहीं खड़ना, जे तेरे मगर अफसर खड़ जाए कोई तो कृष्ण लाल दे चौधरी कट दी अगों, ना चौधरी नहीं मैं कहिंदा अपने आप नूं कट दी, ना जे तेरे मगर कोई अफसर खड़ गया नहीं खड़ता, बथेरे काम कर करके देखे मैं महकमे च कोई नहीं खड़ता, कोई नहीं लत्तां खिंचदे बाद च अफसर, क्योंकि उन्होंने आपका हिसाब किताब कर लिया तेरिया लत्तां खिंचणगे, इस करके की लेना समाज सेवा तो यार, जिन्नी हैगी आपकी ड्यूटी करी चल, जे सेवा करनी है सेवा कर ला, पर पारदर्शिता दे नाल सेवा कर। हुण तू बाई वर्गिया ने मघेले सुखे वाले ना किवें मिन्नतां करी जाना, मेरे नाल जिहड़ा तू गलबात लाइव ते मेरी जिहड़ी वीडियो कर रहा तू रात वीडियो कर रहा जिहड़ी अपने लाइव कर रहा उहदे ते तू होर गल्लां कर रहा यार, उही गल्लां करिया कर वीरे इत्थे आ के, बस बहुत आ हुण। इस करके रात मैं सारी रात नहीं सुता, जदों मैं पोस्ट वेख ली सी यार आ की हो गया, तो मैंने इन्हें वीर रात ही फोन आने लग पे थी, बई जी आ की करे हो, मैं कहा बई जी कुछ नहीं तुसी टेंशन ना लो कल मैं लाइव होऊंगा। इस करके वीरे तैनूं हुण सारियां गल्लां दा मैं जवाब देता, अज धमकियां दा भी देता ते परिवार नाल ही बोलिया, ठीक है जी, चलो ठीक है जी, वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। ते गोल्डी फिर दोबारा सुन लो, तेरे चार क बंदर आ ना जिहड़े वारी वारी कॉल ते गाला कढ़दे आ, वो मैं एक तां बंदर पछाण लिया तेरा, वो लाल मूँह वाला बंदर एक पछाण लिया, कोई नहीं कितने टाइम आ गया उन्हां दा भी हिसाब किताब कर लाँगे, ते चौधरी मोड़ता हुंदा हिसाब किताब नाल दी कर देता। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। जे कोई वीरे गलती हो गई ना मैनूं प्लीज़ माफ़ कर दिओ, वैसे तां रोंग नहीं हुंदा मैं कितें, ठीक है जी, वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। सिख धर्म की हर गतिविधि अतें गुरबाणी वास्ते हुणे सबसक्राइब करो गुरबाणी अखंड बाणी, अतें नोटिफिकेशन वास्ते बैल नूं रिंग करो।